ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. محترم حضرات، ایک اور مرتبہ ایک نیک مقصد کو لے کر، ایک نیک امیدوں کو لے کر لیلۃ القدر کی تلاش میں ہم یہاں جمع ہوئے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اب تک جتنی عبادتیں ہم سے ہوتی رہیں تمام چھوٹی بڑی عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازیں. اللہ میں لیلۃ القدر اور اس کی عبادتیں اللہ مجھے اور آپ کو نصیب کریں. لیلۃ القدر کا قیام اللہ مجھے اور آپ کو نصیب کریں، کیونکہ پیارے نبی نے خاص طور پر خوشخبری سنائی، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو کوئی شخص لیلۃ القدر کی رات قیام کرتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، تراویح پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ہمیں لیلۃ القدر اور اس کے قیام کو اللہ مجھے اور آپ کو نصیب کریں. جس موضوع اور جس ٹاپک کو لے کر میں آپ کے سامنے آج حاضر ہوا، یہ بڑا حساس موضوع ہے، بہت ضرورت کا موضوع ہے. آپ سے امید ہے کہ بڑی غور سے سنیں. ایک ایک بات میری گفتگو نہیں، ہر بات قرآن مجید کی بات ہے، ہر بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے کہ شریعت میں کامپرومائزنگ کی، مصالحت کی، مفاہمت کی کیا اہمیت ہے. ہمیشہ یہ نہ سوچیں کہ میں جیتوں، میں آگے بڑھوں، میری کامیابی ہو. شریعت میں جھکنا، معاف کرنا، کامپرومائزنگ کرنا، ہارنا، شکست تسلیم کرنا، یہ کتنی بڑی جیت ہے. قرآن مجید اور احادیث نبویہ کی روشنی میں آ کے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. سب سے پہلے میں ایک حدیث آپ کے روبرو رکھوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید یملک نفسہ عند الغضب. طاقتور وہ نہیں، پہلوان وہ نہیں. دنیا کی نظر میں پہلوان کون ہوتا ہے کہ جو آدمی بڑا ہٹا کٹا ہو، ایک دس لوگوں کو ایک ساتھ پچھاڑ سکتا ہو، دس لوگوں کا مقابلہ کر سکتا ہو، وہ پہلوان ہے. یہ دنیا کا نقطہ نظر ہے. اللہ کے نبی نے کہا، لیس الشدید بسرعۃ، جو آدمی بڑا طاقتور و پہلوان، وہ آدمی جو ہے طاقتور نہیں ہے، وہ آدمی پہلوان نہیں ہے. جو آدمی پچھاڑنے کی طاقت رکھتا ہو، دس لوگوں کا مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتا ہو، وہ آدمی پہلوان نہیں ہے. پہلوان کون ہے؟ انما یملک نفسہ عند الغضب، سخت غصے کی حالت میں پوری طاقت ہے کہ سامنے والے سے بدلہ لے سکتا ہے، پوری ہمت ہے، سامنے والا مکمل طور پر کمزور ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ میں بڑا طاقتور ہوں، جسمانی اعتبار سے میں طاقتور ہوں، مالی اعتبار سے میں طاقتور ہوں، دنیاوی اعتبار سے میں طاقتور ہوں، سامنے والا مکمل طور پر کمزور ہے. مال کے اعتبار سے کمزور، جسمانی اعتبار سے کمزور، طاقت کے اعتبار سے کمزور. ایسے میں غصے کو برداشت کرتے ہوئے اسے معاف کر دیتا ہوں، میں اپنے غصے کو پی لیتا ہوں. شریعت کہتی ہے مجھ سے بڑا طاقتور کوئی اور نہیں ہے. شریعت کی نظر میں جو شخص غصے کے وقت غصے کو پی لیتا ہے، غصے کو کنٹرول کر لیتا ہے، اس سے بڑا طاقتور کوئی اور شخص نہیں ہو سکتا. جو آیت میں نے آپ کے روبرو پڑھی، اللہ رب العالمین نے یہ آیت اس وقت نازل کی، انا فتحنا لك فتحا مبینا، اے پیغمبر ہم نے آپ کے لیے فتح مبین عطا کیا ہے. اے پیغمبر ہم نے آپ کے لیے بہت بڑی کامیابی عطا کی ہے. اے پیغمبر ہم نے آپ کے لیے بہت بڑی کامیابی دے رکھی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن 6 ہجری میں ذی قعدہ کے مہینے میں
प्यारे नबी ने ख्वाब देखा कि ख्वाब में आप देखते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन एहराम बांधे हुए हदी के जानवरों को अपने साथ लिए हुए मक्के का सफ़र कर रहे हैं। मक्के में जाकर आप तवाफ़ कर रहे हैं, उम्रे का फरीज़ा अदा कर रहे हैं, उम्रे की इबादत को अंजाम दे रहे हैं। ऐसी इबादत का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा। प्यारे नबी को बड़ी खुशी हुई, बड़ी खुशी हुई। 6 साल हुए थे मक्का छोड़ आकर, 6 साल से काबे की सूरत नहीं देखी थी। जो मरकज़ है मुसलमानों का उसकी सूरत नहीं देखी। बचपन वहाँ हुआ था, पले बड़े वहीं थे, उसी को देखकर सुबह हुई थी, उसी को देखकर शाम हुई थी। उसके पूरी तरह आदि हो चुके थे, उसको पूरी तरह अट्रैक्ट हो चुके थे। उसको छोड़कर 6 साल का वक्फा हो चुका था। प्यारे नबी ने ख्वाब क्या देखा, आपको बड़ी खुशी हुई, आपको बड़ी खुशी हुई। क्यों? अंबिया का ख्वाब एक वही की शक्ल होता है, अंबिया का ख्वाब सच्चा होता है। प्यारे नबी ने ख्वाब में देखा कि मक्के का तवाफ़ कर रहे हैं, उम्रे की इबादत अंजाम दे रहे हैं। इसका मतलब यह है कि ज़रूर यह काम हो कर रहेगा। प्यारे नबी को बड़ी खुशी हुई। जैसे ही सुबह हुई, सहाबा को जमा करके प्यारे नबी ने ख्वाब सुनाया कि देखो, मैंने कल रात में एक कैफियत देखी है, ख्वाब देखा है कि हम तमाम के तमाम मिलकर मक्के के काबे का तवाफ़ कर रहे हैं, हम उम्रे का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं, हमारे सरों पर एहराम है, हमारे जिस्मों पर एहराम लपटा हुआ है। प्यारे नबी जैसे ही ये बात सुनाए, सहाबा इकराम में खुशी की लहर दौड़ गई कि 6 साल के बाद एक और मर्तबा काबे को देखने का मौका नसीब हो रहा है, मक्के में जाने का मौका नसीब हो रहा है, अपने वतन में वापस लौटने का मौका नसीब हो रहा है। वहाँ हमारे रिश्तेदार भी हैं, किसी के तो बीवी बच्चे भी वहाँ मौजूद थे, जिनको छोड़कर 6 साल का वक्फा हो चुका था, महज दीन की खातिर छोड़कर मदीना आ चुके थे। तो खुशी की लहर दौड़ चुकी। सहाबा इकराम को प्यारे नबी ने हुक्म दिया, चलो ख्वाब नबी का सच्चा होता है, सब के सब जमा हो जाओ, हम उम्रे के लिए निकल रहे हैं। सब के सब जमा हो जाओ, हम उम्रे के लिए निकल रहे हैं। 1400 सहाबा, प्यारे नबी के साथ आपकी बीवी उम्मे सलमा रदी अल्लाहु अन्हा, प्यारे नबी सल्लम उम्मे सलमा रदी अल्लाहु अन्हा और 1400 सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन नेक नीयतों के साथ, नेक ख्वाहिशात की तड़प रखते हुए, नेक तमन्नाओं के साथ एहराम बांधते हुए निकले कि जैसे ही मक्के के करीब हुदैबिया के मकाम पर पहुँचे, जैसे ही मक्के के करीब हुदैबिया के मकाम पर पहुँचे, काफिरों ने वहाँ रोक दिया, मुशरिकों ने वहाँ रोक दिया, मक्के में जाने नहीं दिया। प्यारे नबी ने लाख गुजारिश की, प्यारे नबी ने लाख समझाया, देखो हम लड़ने के लिए नहीं आए, हमारी नीयत लड़ने की नहीं है, हमारी नीयत जंग करने की नहीं है, हम सिर्फ उम्रा करेंगे और वापस लौट जाएंगे। हमारी नीयत सिर्फ उम्रा करने की है, हम जो हथियार लाए हैं हम हथियार यहीं रख के जाएंगे, उम्रा करके लौट कर आए। हथियार भी इसलिए लाए थे क्योंकि काफिरों से मुशरिकों से जंग का अंदेशा था, कहीं वो हमला ना कर दें, बचाव के लिए हथियार लाए थे, लड़ने के लिए हथियार नहीं लाए थे। तो प्यारे नबी ने लाख गुजारिशात किए कि देखो हमारे लड़ने का मकसद नहीं है, लड़ने की नीयत नहीं है, हम खामोशी से अमन के साथ उम्रे का फरीज़ा अदा करेंगे और खामोशी से मदीना लौट जाएंगे। प्यारे नबी ने लाख गुजारिशात की, कोई मानने को तैयार नहीं था। वो लोगों की यही एक ही बात पर वो लोग मुसिर थे कि हम हरगिज़ हरगिज़ उम्रा करने नहीं देंगे, हम हरगिज़ हरगिज़ मक्के में दाखिल होने नहीं देंगे। कई एक बातें हुई, कई एक मुसाफिर आए, प्यारे नबी ने यहाँ से एक आदमी को भेजा, वो लोग वहाँ से एक आदमी को भेजते रहे, मुसलसल ये सिफारत का सिलसिला जारी रहा। यहाँ से एक सफ़ीर गया, वहाँ से एक सफ़ीर आया कि किसी एक बात पर मुसालहत हो जाए, किसी एक बात पर मामला तय हो जाए, लेकिन मामला तय होने को ना था। प्यारे नबी ने एक मरतबा देखा कि वहाँ से सुहैल आ रहा है, सुहैल बिन अम्र वहाँ से आ रहा है, काफिरों की जानिब से नुमाइंदा था, मुशरिकों की जानिब से नुमाइंदा था। अरबी ज़बान में सुहैल का माना होता है आसानी, सहल और सुहैल का माना अरबी ज़बान में होता है आसानी। प्यारे नबी ने जैसे सुहैल को मुशरिकों की तरफ से आते हुए देखा, नाम से नेक फाली लेते हुए कहा, चलो सुहैल आ रहा है, अब मामला बड़ा आसान होगा। प्यारे नबी ने नाम की नेक फाली ली, कहा चलो सुहैल आ रहा है, अब मामला आसान होगा। सुहैल आए, एक मुसालहा एक मुआहदे पर बात तय पाई कि चलो एक मुआहदा कर देते हैं, आपस में कॉम्प्रोमाइजिंग कर देते हैं कि एक बात पर मुआहदा मामला तय होगा, दोनों जिस बात पर राजी होंगे। प्यारे नबी ने कहा अच्छी बात है,
अच्छी बात है, दोनों मिलके कॉम्प्रोमाइजिंग। आखिर क्यों लड़ना, हम तो लड़ने की मकसद से नहीं आए, जंग करने की मकसद से नहीं आए, आखिर क्यों लड़े, क्यों जंग करें, क्यों खामखा जानों की कुर्बानी दें। चलो एक बात पर कॉम्प्रोमाइज हो ही जाते हैं, तो मुआहदा लिखा गया, मुआहदा लिखा गया। सुहैल मुआहदे के लिए आए, यहाँ से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआहदा लिखवा रहे हैं। अली बिन अबी तालिब रदी अल्लाह अन्हु मुआहदा लिखने के लिए तैयार हुए, मुआहदे का आगाज ही हुआ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुआहदे का आगाज हुआ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुहैल ने कहा या रहमान और रहीम कौन है? सुहैल ने कहा या रहमान और रहीम क्या है, हम तो रहमान रहीम को नहीं मानते। चलो लिखो बिस्मिक अल्लाहुम्मा, चलो सिर्फ लिखो बिस्मिक अल्लाहुम्मा। अल्लाह के नाम से हम शुरू करते हैं, अय अल्लाह हम तेरे नाम से शुरू करते हैं। हम अल्लाह की ना रहमान की सिफत को मानते ना रहीम की सिफत को मानते हैं। अगर ये मानते तो इतना झगड़ा ही नहीं होता। हम अल्लाह के रहमान और रहीम की सिफत को नहीं मानते, लिहाजा मुआहदे में से रहमान और रहीम की सिफत को मिटा दी जाए। मिटा दिया गया, प्यारे नबी ने कहा चलो मिटा दूँ। लिखा गया बिस्मिक अल्लाहुम्मा, अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। अब मुआहदे का आगाज हुआ, लिखा गया मिन मुहम्मदिर रसूलिल्लाह इला मक्का था। लिखा गया कि ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जानिब से मक्के के सरदारों की जानिब लिखा जा रहा है। ये मुआहदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जानिब से मक्के के सरदारों की तरफ लिखा जा रहा है। सुहैल ने कहा हमने कब कहा कि आप रसूलुल्लाह हैं, हमने कब कहा कि आप रसूलुल्लाह हैं, हम अगर आपको रसूलुल्लाह तस्लीम कर लेते आसानी से उम्रा करने देते आप उम्रा करके चले जाते, ये मुआहदे की ज़रूरत ही क्या पड़ती, हम नहीं मानते कि आप रसूलुल्लाह, इसको मिटा दीजिए, आप रसूलुल्लाह को मिटा दीजिए। प्यारे नबी ने कहा चलो इसको भी मिटा दो, चलो प्यारे नबी ने कहा इसको भी मिटा। अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ने कहा अल्लाह के नबी मुझसे नहीं होता, रसूलुल्लाह को मिटाना मुझसे नहीं होता। अल्लाह के नबी चलो बताओ, अल्लाह के नबी को लिखना नहीं आता, पढ़ना नहीं आता था, मुआहदा सामने लिखा जा रहा था। प्यारे नबी ने कहा अली बताओ कहाँ है रसूलुल्लाह, अल्लाह के नबी को समझ में नहीं आता, पढ़ना नहीं आता था, कहा बताओ अली कहाँ है रसूलुल्लाह। हज़रत अली ने बताया देखिए अल्लाह के नबी ये रसूलुल्लाह है। अल्लाह के नबी ने अपने हाथों से मिटा दिया, चलो इसको मिटा दो, लिखो मिन मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, चलो मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह की जानिब से ये मक्के वालों को ये ख़त लिखा जा रहा है, ये मुआहदा लिखा जा रहा है। चलो आगाज़ ही हुई कॉम्प्रोमाइजिंग से, आगाज़ ही हुई मुआहदे से, मुसालहत से। प्यारे नबी ने कभी ये बात नहीं कही कि मेरी ही बात जीतनी है, मेरी ही बात जीतनी है। पहले तो अल्लाह की सिफतों को हटा दिया गया, रहमान और रहीम को हटा दिया, प्यारे नबी का चलो मंजूर है हटा दो। दूसरी बात रसूलुल्लाह को हटा दिया, अल्लाह के नबी का चलो मंजूर है इसको भी हटा दो। हमें लड़ना मकसूद नहीं है, हमारा मकसद है कि आपस में एक दूसरे के साथ मुसालहत हो जाए। कब तक लड़ेंगे, कब तक एक दूसरे के दस्तों गिरेबान रहेंगे, कब तक एक दूसरे का गिरेबान पकड़ कर ज़िंदगी गुजारेंगे। चलो इस जंग को ख़त्म ही कर देते हैं, बंद ही कर देते हैं, हमारा मकसद मुसालहत करना है। प्यारे नबी ने बात बात पर दबने को मंजूर किया, बात बात पर अपनी शिकस्त तस्लीम की। अली ने इनकार किया, अल्लाह के नबी ने कहा चलो मैं ही मिटा देता हूँ, वहाँ भी मिटा दिया गया। लिखा गया मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह की जानिब से मक्के वालों को ये मुआहदा लिखा जा रहा है। अब मुआहदे की बातें तय पाईं कि मुआहदे में किन बातों पर मुसालहत होगी। सबसे पहली बात लिखी गई है, सबसे पहली बात ये कही कि 10 साल तक जंग बंदी होगी, 10 साल तक हम एक दूसरे से नहीं लड़ेंगे, हम 10 साल तक एक दूसरे के खिलाफ हथियार नहीं उठाएंगे, ना आप हमारे खिलाफ लड़ेंगे ना हम आपके खिलाफ लड़ेंगे, हम आपके खिलाफ हथियार नहीं उठाएंगे, आप हमारे खिलाफ हथियार नहीं उठाएंगे। बड़ा नेक मकसद था कि चलो दो मरतबा झुकने का फ़ायदा हुआ, जंग तो जंग बंदी तो हो गई, दो मरतबा शिकस्त तस्लीम करने का फ़ायदा तो हुआ, जंग तो बंद हो गई, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा था, जंग बंदी का मुआहदा हुआ। दूसरी चीज़ यहाँ लिखी गई, दूसरी बात जिस बात पर मुआहदा हुआ, सुहैल ने कहा ए मोहम्मद अगर कोई शख्स इस्लाम कबूल करके मक्के से मदीना आता है तो आप मक्का वापस कर देंगे, मदीने में नहीं ठहराएंगे। इस्लाम कबूल करके कोई मक्के से मदीना आता है तो आप वापस कर देंगे, मदीने में नहीं रखेंगे। अगर कोई मदीने से मक्का वापस आता है हम वापस नहीं करेंगे। अगर कोई शख्स मक्के से मदीना आता है तो आप वापस कर देंगे, लेकिन मदीने से मक्का आता हम वापस नहीं करेंगे, हम उसको आपके पास नहीं लौटाएंगे। प्यारे नबी ने कहा चलो मंजूर है, चलो ये भी मान लेता हूँ कि हमारे पास अगर कोई आता है तो हम वापस लौटा देंगे, लेकिन तुम्हारे पास कोई आता है तो तुम वापस न लौटाना। अल्लाह के नबी ने कहा यह भी मंजूर है, ये भी शिकस्त को हम तस्लीम करते हैं। अब जिस मकसद के लिए आए उस बात पर मुआहदा होना,
मकसद था उमरा करना, मकसद था उमरा करना। प्यारे नबी 1400 सहाबा को उम्मीद दिलाते हुए आज आ गए कि उमरा करेंगे हम। सुहेल ने कहा अरे पैगंबर इस साल उमरा करने के लिए नहीं देंगे, इस साल आप उमरा नहीं करेंगे, आप यहीं से वापस लौट जाएंगे, अगले साल आप उमरा करेंगे, आपको 3 दिन की मोहलत दी जाएगी कि अगले साल आप मक्के में बगैर किसी हथियार के मक्के के अंदर आकर 3 दिन के अंदर अंदर उमरा ख़त्म करके वापस लौट जाएंगे। देखो ख्वाब में देखें ये होना ही है, चाहे वो लाख रुकावटें कर लें। प्यारे नबी को इस बात पर ईमान था, प्यारे नबी ने कहा चलो ये भी मंजूर है। यहाँ सहाबा का गुस्सा जवाब दे गया, सहाबा का सब्र जवाब दे गया, हर बात पे दब रहे हैं, हर बात पे मंजूरी का इजहार कर रहे हैं। पहले तो अल्लाह के सिफतों को मिटाने का चलो मंजूर है, रसूलुल्लाह मिटाने के लिए कहा चलो मंजूर है, आपको इस्लाम कबूल करके मदीना आता है लौटा देंगे चलो मंजूर है, इस्लाम का कोई शख्स मक्का आता है नहीं लौटाएंगे चलो मंजूर है, लेकिन आज जिस मकसद के लिए आए उस मकसद पर भी कॉम्प्रोमाइजिंग हो रही है, मुसालत हो रही है कि आज उमरा करने के लिए नहीं देंगे, इस साल आपको वापस जाना होगा, अगले साल आप आएंगे, सिर्फ 3 दिन की मोहलत होगी, हथियार भी साथ नहीं लाएंगे, उमरा करके 3 दिन के अंदर अंदर मक्का खाली कर देंगे। प्यारे नबी ने कहा चलो ये भी मंजूर है, इस बात को भी मंजूर कर। गौर करने की बात है कि हमेशा जीत हमेशा अपनी बात मनवाने पर ही नहीं होती, जीत हमेशा अपनी बात को मनवाने पर ही नहीं होती है, हारने पर भी जीत होती है। प्यारे नबी के ज़िंदगी के कितने ऐसे वाकयात हैं जो ये सबक देते हैं, आज हार जाओ अल्लाह ताला इसके बदले में बहुत बड़ी जीत का तुमसे वादा करता है, आज दब जाओ अल्लाह इसके बदले में तुम्हें बड़ी इज्जत से नवाजेगा। अगर तुम हर कदम पर जीतने का ही दावा करते हो, तुम ये कहते हो आज तक मैं किसी के आगे नहीं हारा, आज भी मैं किसी के आगे दबने वाला नहीं हूँ, तो समझो ये तुम्हें बहुत बड़े नुकसान का सबब उठाना पड़ेगा, ये बहुत बड़ा नुकसान आपको उठाना पड़ेगा। आज अगर इज्तिमाइयत को बाकी रखने के लिए, झगड़े को दूर करने के लिए, फसादात को ख़त्म करने के लिए, इख्तलाफात को ख़त्म करने के लिए अगर आज अपना हक रखते हुए भी दब जाते हो, कॉम्प्रोमाइजिंग कर लेते हो, अल्लाह ताला बहुत बड़ी जीत का वादा करता है, अल्लाह इसके बदले में बहुत बड़ी जीत दिलाता है। देखिए बज़ाहिर तो हर बात पर दबा गया, यहाँ सहाबा इकराम का गुस्सा जवाब दे गया, सहाबा इकराम ने कहा हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे, अल्लाह के नबी आप हर बात पे दब रहे हैं, हम दबने वाले नहीं हैं। यहाँ उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह वन बड़े जोशीले सहाबी थे, प्यारे नबी से आकर कुछ ज़बान दराजी करने लगे, प्यारे नबी से यहाँ तक सवाल कर दिया ए अल्लाह के नबी आप अल्लाह के सच्चे नबी नहीं हैं, ए अल्लाह के नबी आप अल्लाह के सच्चे नबी नहीं हैं। प्यारे नबी ने कहा बिल्कुल सच्चा नबी हूँ। हज़रत उमर ने सवाल किया क्या आपने नहीं कहा था कि हम उमरा करेंगे, अल्लाह के नबी आपने नहीं कहा था कि हम उमरा करेंगे, लेकिन आप राजी हो जा रहे हैं कि आप वापस लौट जाएंगे अगले साल उमरा के लिए आएंगे। प्यारे नबी ने कहा मैंने तो ज़रूर कहा था कि हम उमरा करेंगे, मैंने ये कब कहा था कि इस साल करेंगे, मैंने ये बात ज़रूर कही थी कि हम उमरा करेंगे, मैंने ये कब कहा था कि इसी साल करेंगे, इस साल हमारी कोशिश हुई हम नाकाम हुए वापस लौट रहे हैं, अगले साल आएंगे, अल्लाह ताला ने मौका दिलाया है, मुआदा भी हो गया है, अगले साल पूरे अमन व सलामती के साथ उमरा करके चले जाएंगे। हज़रत उमर का गुस्सा जवाब दे गया, प्यारे नबी से ज़मान दराजी करने लगे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु समझाते हुए कहा अरे उमर किससे बात कर रहे हो इस बात का ख्याल करो, अरे उमर किसके आगे गुफ्तगू कर रहे हो इस बात का ख्याल करो, अल्लाह के नबी हैं इनके आगे तुम ज़बान दराजी कर रहे हो। हज़रत उमर वक्ती तौर पर खामोश रह गए, सहाबा इकराम कोई इस बात को मानने को तैयार नहीं था कि आज हम झुकेंगे आज हम दबेंगे, कोई दबने को तैयार ना था, कोई झुकने को तैयार ना था। जब सुलह हुदैबिया की सुलह मुकम्मल हुई उसके बाद सहाबा इकराम जब मदीना वापस लौटने लगे, रास्ते में अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल की इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, ऐ पैगम्बर हमने आपको बहुत बड़ी कामयाबी दी है, अरे पैगंबर हमने आपको बहुत बड़ी जीत दी है। सहाबा इकराम हैरान परेशान हो गए, यहाँ तो दब के आए अल्लाह ताला ने जीत की बात की है, यहाँ हम दब के आए अल्लाह ताला कह रहा है बहुत बड़ी जीत दी है, यहाँ हम दब कर रहे हैं हर बात पर मुसालहत करके आए, हर बात पे शिकस्त तस्लीम करके आए, नाकामी तस्लीम करके अल्लाह ताला कह रहा है इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, अरे पैगंबर हमने आपको बहुत बड़ी जीत बहुत बड़ी कामयाबी अता की है। हज़रत उमर ने कहा उस वक्त मुझे शरह सदर हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने किसी कामयाबी से हमें नवाजी है, इसी का नतीजा था, यहीं हुदैबिया के मौके पर दबने का नतीजा था, यहीं हुदैबिया के मौके पर शिकस्त को तस्लीम करने का नतीजा था, यहीं हुदैबिया
हुदैबिया के मौके पर कॉम्प्रोमाइज़ करने का नतीजा था। हुदैबिया को प्यारे नबी ने 1400 सहाबा के साथ हाजिर हुए थे, सिर्फ 2 साल के मौके से फतेह मक्का के मौके पर 10,000 के लश्कर को लेकर प्यारे नबी मक्के में हाजिर हुए। फतेह मक्का के मौके पर 10,000 के लश्कर को लेकर प्यारे नबी हाजिर हुए। वजह और वाहिद सबब यही था कि वहाँ से प्यारे नबी झुक गए, वहाँ जंग बंदी हो गई। जंग बंदी का नतीजा था कि लोग जौक दर जौक इस्लाम में दाखिल होने लगे पूरी अमन व सलामती के साथ, क्योंकि तय हो चुका था कोई किसी के ख़िलाफ़ लड़ेगा नहीं, कोई किसी के ख़िलाफ़ हथियार नहीं उठाएगा। यहाँ दब गए, इसी का नतीजा था कि मुशारहीन ने यहाँ तक कहा, सीरत निगारों ने यहाँ तक कहा कि मुकम्मल पूरी सीरत में पूरी बेसत की ज़िंदगी में उतने लोग इस्लाम नहीं लाए जितने लोग इन 2 साल ज़िंदगियों में इस्लाम ले आए। कोई लोग पूरी मुसलसल 20 साल ज़िंदगी में 18 साल ज़िंदगियों में इतने लोग इस्लाम नहीं लाए जितने इन 2 साल ज़िंदगी में इस्लाम लाए। वाहिद नतीजा था कि यहाँ प्यारे ने भी दब गए, यहाँ वाहिद सबब था कि सहाबा इकराम दब गए। शिकस्त को इन्होंने तस्लीम किया, ज़ाहरी तौर पर शिकस्त लग रहा था, अल्लाह ताला ने इसके बदले में इतनी बड़ी कामयाबी नसीब की कि पूरा अमन व सलामती के साथ, बग़ैर झगड़े के साथ, बग़ैर खून बहाए मक्का मुसलमानों के कब्जे में आ गया, मक्का मुसलमानों के हाथों में आ गया। गौर करने की बात है, हमेशा अपनी बात जिताना, हमेशा अपनी बात मनवाना ये ज़रूरी नहीं होता। बाज़ दफ़ा अपनी बात को ठुकराते हुए, अपनी बात को दबाते हुए कॉम्प्रोमाइजिंग करके चलना, अपनी शिकस्त तस्लीम करना, ये बहुत बड़ी जीत का जरिया बनता है। ये चाहे ज़ाती मामलात हों, ये चाहे ज़ाती मामलात हों, हमेशा कोशिश ये हो कि ताल्लुकात बिगड़ने के बजाय किसी ना किसी एतबार से सुधर जाएँ। ताल्लुकात बिगड़ने के बजाय अगर मैं यहाँ देखता हूँ कि मैं अपनी बात को चलाऊँ तो हमारे ताल्लुकात ख़राब हो जाएँ, मैं अपनी ही बात को मनवाने की कोशिश करूँ हमारे दरमियान तफरीक हो जाए, हम बट जाएंगे, ऐसी सूरत में गरचे कि आप हक पर हों, अपने हक को छोड़कर इज्तिमाईयत को बाकी रखने की पूरी कोशिश करें। चलो मैं सामने वाले ही की बात को तस्लीम कर लेता हूँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आना ज़ईमुन बिबैतिन फी रबदिल जन्ना लिमन तरकल मिरा व इन काना मुहिक्का। अल्लाह के नबी ने कहा, मैं जन्नत के अंदर ऐसे शख्स को एक घर की जमानत देता हूँ जो अपना हक रखते हुए झगड़े को छोड़ देता है, अपना हक मुकम्मल तौर पर रखते हुए महज झगड़ा हो रहा है, झगड़े को देखकर अपना हक छोड़ देता है, ऐसे शख्स को मैं जन्नत में घर की जमानत देता हूँ। तो शरीयत ने कहा, अपना ज़ाती मामला हो कॉम्प्रोमाइजिंग करके चलो, दूसरों का मामला हो कॉम्प्रोमाइज कराने की फिक्र करो। इसीलिए जब अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन, आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह अन्हा पर इल्ज़ाम लगा गया, नऊज़ु बिल्लाह उन पर गलत इल्ज़ाम लगाया गया, तोहमत लगाया गया, ग़ज़वा बनुल मुस्तलिक़ के मौके पर जब यह मामला हुआ तो इसके जद में 3 मुसलमान भी आ गए। मुनाफिकों के इस प्रोपेगेंडे में 3 मुसलमान भी आ गए, उसमें से एक मिस्ताह बिन असासा रदी अल्लाह अन्हु भी थे। मिस्ताह बिन असासा रदी अल्लाह अन्हु भी थे, उनको अबू बकर सिद्दीक़ की किफ़ालत नसीब हुई, अबू बकर सिद्दीक़ उनको पाला करते, उनके ज़रूरियात पूरा करते। जैसे मिस्ताह बिन असासा रदी अल्लाह अन्हु आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा के मामले में शरीक हो गए, वो भी अपना हिस्सा जमाने लगे, वो भी इस बात को तस्लीम करने लगे कि नऊज़ु बिल्लाह आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह अन्हा से कुछ गलत काम हुआ है। अबू बकर सिद्दीक़ ने कसम खा ली कि मैं अल्लाह की कसम इस शख्स पर कभी आगे जाके खर्च नहीं करूँ। आज तक मैं जो इसकी कफालत करता था, आज तक जो मैं इसके अखराजात बर्दाश्त करता, अल्लाह की कसम आज के बाद इसके अखराजात मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा, आज के बाद इसकी किफालत मैं नहीं करूँगा। यहाँ ताल्लुकात टूटने वाले थे, फौरन आसमान से वही आई, वल्याफू वल्यस्फहू अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम। ऐ अबू बकर, माफ़ कर दो, माफ़ कर दो, गलती हर शख्स से होती है, क्या तुम ये चाहते नहीं हो? अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, क्या आप चाहते नहीं हो कि आज आप इन्हें माफ़ कर दो, कल हश्र की अदालत में अल्लाह आपको माफ़ कर दें? हालांकि साफ गलती है, फहश गलती है, और गलती भी उम्मुल मुमिनीन के हक में, प्यारे नबी के घर पे इल्ज़ाम है, प्यारे नबी के ख़ानदान की इज्जत व आबरू पे इल्ज़ाम है, अबू बकर सिद्दीक की लखते जिगर पे इल्ज़ाम है, बेटी पर इल्ज़ाम है। अल्लाह कहता है, अबू बकर माफ़ कर दो, क्या ये चाहते नहीं हो कि आज तुम यहाँ माफ़ कर दो, हश्र की अदालत में अल्लाह तुम्हें माफ़ कर दे? तो शरीयत यही कहती है, ज़ाती मामला हो कॉम्प्रोमाइजिंग करके चलो,
इज्तिमाई मामला हो कॉम्प्रोमाइजिंग करके चलो, जमाती मामला हो कॉम्प्रोमाइजिंग करके चलो, किसी आपस में दूसरों का मामला हो पूरी एक दूसरे को जिताने के बजाय चलो आज उसको जिताते हैं, चलो आज उसको जिताते हैं, एक दूसरे की जिताने की नीयत को लेकर छोड़कर एक दूसरे के दरमियान सुलह कराने की नीयत लेकर बैठो, ये इतना अजीम काम है सुलह कराना, दोनों के दरमियान कॉम्प्रोमाइजिंग करवाना ये इतना अजीम काम है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से कहा, अला उखबिरुकुम बि अफ़ज़ल मिन दरजति सलाह वस्सियाम वस्सदका, ऐ मेरे सहाबा ऐसा अमल ना बतलाऊं कि जो अमल नमाज पढ़ने से ज़्यादा अफजल है, जो अमल रोज़े रखने से ज़्यादा अफजल है, जो अमल सदका व खैरात से ज़्यादा अफजल है। प्यारे नबी से सहाबा ने कहा क्यों नहीं अल्लाह के नबी, अल्लाह ने कहा इस्लाहु ज़ातिल बैन, किसी दो आदमियों के दरमियान सुलह करा दो, तुम्हारे लिए नफिल नमाज नफिल रोज़ा नफिल सदक़े से ये काम बेहतर है। किसी दो झगड़ालुओं के दरमियान तुम सुलह करा दो, एक दूसरे को जिताने पर बैठने के बजाय एक दूसरे को एक दूसरे का भाई बनाने की नीयत से बैठो और दोनों के दरमियान सुलह करा दो, ये काम तुम्हारे लिए नफिल नमाज नफिल सदक़ा और नफिल रोज़ों से ज़्यादा बेहतर है। प्यारे नबी ने इस काम का अहतमाम यहाँ तक किया। प्यारे नबी की आप सीरत पढ़ के देखें, अल्लाह के नबी ने इस काम का अहतमाम यहाँ तक किया। एक मरतबा अल्लाह के नबी के लिए असर की नमाज का वक्त हो चुका था, खुबा के लोगों में जंग छिड़ गई थी, आपस में खुबा के लोग लड़ पड़े थे। प्यारे नबी को खबर पहुंची कि खुबा के लोग इस कदर लड़ाई छिड़ गई है कि एक दूसरे के लिए पत्थर उठा चुके हैं, एक दूसरे पर पत्थरबारी हो रही है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन खुबा के लोगों के पास पहुंचे, वहां जाकर उन्हें समझाया, उनके दरमियान इस्लाह कराने की कोशिश की। फर्ज नमाज का वक्त था, असर की नमाज का वक्त था, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज नमाज के कुर्बान करना गवारा समझा, लेकिन दोनों के दरमियान सुलह कराने को प्यारे नबी ने ताखीर नहीं किया। प्यारे नबी की पूरी ज़िंदगी पढ़ के देखें, दो ही औकात ऐसे हैं जिसमें अल्लाह के नबी की नमाज ख़ज़ा हुई हो, दो ही औकात ऐसे हैं जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़र्ज़ नमाज छोड़ी हो। ये कि ये इतना अजीम वक्त है, इतना अजीम अमल है, प्यारे नबी ने लोगों के दरमियान सुलह कराने कॉम्प्रोमाइज़ कराने के लिए फ़र्ज़ नमाज को आपने क़ुरबान कर दिया। बाद में आकर आपने असर की नमाज अदा की, ये दूसरा मौका खंदक के मौके पर, सूरत हाल इतनी खौफनाक थी कि उस वक्त सलातुल खौफ भी अदा करने के लिए मौका ना मिला, तो प्यारे नबी को उस वक्त नमाज को ख़ज़ा करना पड़ा। इतना गुस्सा आया प्यारे नबी ने बद्दुआ कर दी, कहा अल्लाह ताला इनकी खबरों को आग से भर दें, इन्होंने मुझे असर की नमाज से गाफिल कर दिया। अल्लाह के नबी को इतना गुस्सा आया खंदक के मौके पर कि अल्लाह ताला इनकी खबरों को काफिरों की खबरों को आग से भर दें, इन्होंने मुझे असर की नमाज पर ताखीर करा दी, असर की नमाज इनकी वजह से मेरी आज छूट गई। इतनी अजीम नमाज प्यारे नबी ने छोड़ कर लोगों की सुलह कराना गवारा समझा, लोगों के दरमियान कॉम्प्रोमाइज़ कराना गवारा समझा, उन लोगों के दरमियान प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह करवाई। शरीयत यही कहती है कोशिश ये करो कि ताल्लुकात टूटने ना पाएँ, कोशिश ये करो कि ताल्लुकात में दरारें ना आने पाएँ, कोशिश ये करो कि हमेशा हत्तल इम्कान आखिरी स्टेज तक एक दूसरे के दरमियान तुम जोड़े रखो, मजबूती से थामे रखो, मजबूती से बांधे रखो। शरीयत यही तालीम देती है। देखिए मियाँ बीवी का मामला है, मियाँ बीवी का मामला है, जब मियाँ बीवी में अनबन हो जाती है, बड़ी गौर करने की बात है, थोड़ा इस मुतरफ मुतवज्जे हो जाएं, बहुत कम वक्त में बात ख़त्म हो जाए। देखिए शरीयत ने मियाँ बीवी की जब मियाँ बीवी के दरमियान जब अनबन होती है, गौर करने की बात है, शरीयत ने एक ही मिसाल पेश की, कितना शरीयत ने लिहाज रखा कि ताल्लुकात टूटने ना पाएँ, ताल्लुकात जुड़े रहें। मियाँ बीवी में जब अनबन होती है, शरीयत ने कहा कि शोहर को ये तालीम दी कि चलो बीवी को समझाओ, बीवी को समझाओ, नसीहत करो कि जो अनबन हो रही है गलत है, हम आपस में सुलह कर लेते हैं, हम आपस में ताल्लुकात को सुधार लेते हैं। शरीयत ने कहा अगर ये मामला नहीं हो सकता उस वक्त भी तुम अलग ना हो, एक तरीक़ा और एक दूसरा रास्ता है कि अपने बिस्तर को अलग कर लो, अपने बिस्तर को अलग कर लो, ताल्लुकात टूटने ना पाएँ, कि अपने बिस्तर को अलग करके चंद दिन आजमा कर देखो कि तुम्हारे से दूर रहकर बीवी सुधरती है क्या, संभलती है क्या, बीवी सही रास्ते पर आती है क्या। शरीयत ने कहा अगर ये रास्ता भी नहीं हो सकता, ये रास्ता भी अगर कामयाब नहीं हो सकता, तीसरा रास्ता क्या है। शरीयत ने कहा वद्रिबुहुन, कि तुम उसे मार के समझाओ। मारने में शरीयत ने यहाँ तक कहा ऐसा मार के उस पर धब्बा नजर ना आए,
ऐसा मार कि उस पर धब्बा नजर ना आए, मतलब सिर्फ हाथ उठाकर ही सही तुम उसको समझाने की कोशिश करो लेकिन ताल्लुकात तोड़ने की कोशिश ना करो। शरीयत ने तीसरा स्टेज, तीसरा दर्जा बतलाया कि शरीयत में कहा ताल्लुकात टूटने ना पाए। एक और तरीका ये भी अपना कर देखो कि ताल्लुकात बेहतर हो जाते हैं क्या। शरीयत ने कहा अगर इसमें भी अगर बेहतर ना होते हो, इसमें भी अगर बेहतर ना होते हो, चौथा रास्ता तुम अपना कर ताल्लुकात तोड़ने ना जाओ। तुमने नसीहत की ना माना गया, बीवी ने शोहर को नसीहत की, शोहर ने बीवी को नसीहत की, मानने को नहीं है, ताल्लुकात सुधरने को नहीं है, बिस्तर एक दूसरे से अलग हुआ, ताल्लुकात सुधरने को नहीं है, एक दूसरे पर हाथ, शोहर ने बीवी पर हाथ उठाया, ताल्लुकात सुधरने को नहीं है, इन तमाम चीज़ों से आजिज आकर अब तुम ये ना समझो कि एक ही रास्ता है, हम दोनों अलग हो जाते हैं, तब चलकर हो सकता है कि मामलात सही हों, कि मैं अपने रास्ते पर सही से रह सकूँ, वो अपने रास्ते पर सही से ज़िंदगी गुजार सकें। शरीयत ने कहा चौथा रास्ता भी हूँ, शरीयत ने कहा चौथा रास्ता भी, इतनी जल्दी ताल्लुकात टूट नहीं सकते, इतनी जल्दी एक दूसरे के दरमियान रास्ते टूट नहीं सकते। शरीयत ने कहा चौथा रास्ता है, चलो अपने घर से एक जिम्मेदार को बुलाओ, औरत के घर से एक जिम्मेदार को बुलाओ, अपने घर से एक जिम्मेदार को बुलाओ, अब औरत के घर से एक जिम्मेदार को बुलाओ, तुम्हारे दरमियान कॉम्प्रोमाइजिंग नहीं हो सकता है तो घर के बड़े बैठकर तुम्हारे दरमियान सुलह करा सकें, घर के बड़े बैठकर तुम्हारे दरमियान कॉम्प्रोमाइज करा सके, तब चलकर तो शायद मामला सुधर सके, मियां बीवी के दरमियान के अनबन ख़त्म हो जाए और दोनों के दरमियान ताल्लुकात उस्तवार हो जाए। शरीयत ने कहा अगर यहाँ भी मामला ना बनता हूँ, अगर यहाँ भी मामला ना बनता हूँ, ये ना समझो कि अब आखिरी रास्ता ये है कि ताल्लुकात टूट जाए, मैं उसको छोड़ दूँ, वो मुझे छोड़ दें। शरीयत ने कहा कि जहाँ शरीयत ने तीन तलाक का मसला रखा, वहाँ भी शरीयत की बड़ी हिकमत है, एक तलाक तुम दे दो। शरीयत ने दो तलाक की अभी हिकमत बाकी रखी, शरीयत ने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा लअल्लाहु युहदिथु बादा ज़ालिका अमरा, कि एक तलाक देने के बाद भी इंतज़ार करो, शायद महीने के अंदर बीवी सुधर जाए। शरीयत ने कहा इतनी जल्दी ताल्लुकात को ना तोड़ो, तलाक का ज़रिया अपनाते हो तब भी एक महीने तक का इंतज़ार करो, शायद कि अल्लाह ताला दोनों के ताल्लुकात के दरमियान बेहतरी ला दें, बेहतरी ला दें। अगर नहीं हुआ, दो एक महीना गुजर गया, दूसरी तलाक हुई, शरीयत ने कहा इतना जल्दी अलग नहीं हो सकते, एक और तलाक है कि उसके बाद भी तुम्हें इंतज़ार करना, शायद कि उस वक्त मामला सुधर जाए। देखिए गौर करने की बात है, शरीयत ने कितना लंबा वक्फा रखा, हरगिज़ हरगिज़ इस बात की इजाज़त नहीं दी कि एक मुसलमान और दूसरे मुसलमान के दरमियान ताल्लुकात टूट जाएँ, ख़त्म हो जाएँ। शरीयत ने आखिरी हद तक कोशिश की कि दोनों के दरमियान ताल्लुक टूटने ना पाए। यही वजह है अल्लाह के नबी ने कहा झूठ जैसा कबीरा गुनाह भी अगर दोनों के दरमियान सुलह कराने के लिए हो, दो लड़ने वाले लोगों को मिलाने के लिए हो, ये झूठ जैसा कबीरा गुनाह भी इस सूरत हाल में जायज़ है, झूठ जैसा कबीरा गुनाह भी इस सूरत हाल में जायज़ है। अगर आप दोनों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलते हो, दोनों के दरमियान सुलह कराने के लिए आप झूठ का सहारा लेते हो, तो वहाँ भी शरीयत ने झूठ की इजाज़त दी कि झूठ बोलकर आप दोनों को मिला सकते हैं लेकिन ताल्लुकात को आप तोड़ नहीं सकते, दो मुसलमानों के दरमियान आप दूरी नहीं डाल सकते। अल्लाह ने कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लैसल कज़्ज़ाब अल्लज़ी युस्लिहु बैनन्नास, वो शख्स झूठा हो नहीं सकता जो लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलता हो, वो शख्स झूठा नहीं हो सकता जो लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलता, मियाँ बीवी के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलता, आम लोगों के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोलता, वो शख्स झूठा नहीं हो सकता। लिहाजा बताना मकसूद ये है कि हमेशा जीतना ही असल जीत नहीं होती, कभी कभार हारना और झुकना दबना भी बहुत बड़ी जीत होती है, हमेशा अपनी बात मनवाना ही जीत नहीं होती, हमेशा कभी कभार अपनी बात को छोड़कर सामने वाले की बात वक्ती तौर पर मान लेना भी बहुत बड़ी जीत होती है, बहुत बड़ी कामयाबी होती है। शरीयत की इस हिकमत को समझकर चलें। प्यारे नबी की ज़िंदगी के कितने ऐसे वाकयात हैं, प्यारे नबी ने कॉम्प्रोमाइज़ किया, प्यारे नबी ने मुफाहमत की, मुसालहत की, तब चलकर जाकर मक्का फतह हुआ, तब जाकर सुलह हुदैबिया के मौके पर 1,24,000 हज्जतुल वदा के मौके पर 1,24,000 की तादाद जमा हुई, इतने आसानी से तादाद जमा होने वाली न थी। 3 साल प्यारे नबी ने छुप छुप कर नमाजें पढ़ी, हो सकता था कि नहीं मेरी ही बात चले, मैं काबे के पास पढ़ने ही वाला हूँ, हो सकता कि अगर इस जिद पर अड़ जाते तो इस्लाम वहीं ख़त्म हो जाता, ये गिने चुने उंगलियों पर गिने जाने वाले मुसलमानों को वहीं ख़त्म कर दिया जाता। प्यारे नबी ने समझा चलो आज दब जाएँ, दब कर छुप कर नमाज़ पढ़ लें, अल्लाह ताला एक दिन आएगा इस मक्के को मुसलमानों के हवाले
حوالے کرے گا. یہی ہوا کہ خلیل سی مدت میں 20 سالہ زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا. سمجھنے کی بات ہے, ہم بات بات پر پیارے نبی کی متبعین, پیارے نبی کی امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. دعویٰ صرف اپنی ضرورت میں نہیں, دعویٰ صرف اپنے فائدے میں نہیں, دعویٰ صرف اپنی بات میں نہیں. جب میری ضرورت ہو, میرا فائدہ ہو, میں پیارے نبی کی زندگی سے کوئی نمونہ پیش کر دوں, پیارے نبی کی اسوے سے کوئی اسوہ آئیڈیل پیش کر دوں. زندگی کے ہر شعبے پر پیارے نبی کو آئیڈیل اور نمونہ ماننا, یہ سچے امتی ہونے کی نشانی ہے, سچے امتی ہونے کی یہ علامت ہے. اس بات کو سمجھتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمیشہ تعلقات کسی بھی غرض سے ٹوٹنے نہ پائیں. اگر میں دیکھتا ہوں کہ تعلقات ٹوٹ رہے ہیں تو تعلقات کے درمیان بہتری لانے, دونوں کے درمیان ملانے کی کوشش کریں. اسی لیے شریعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کہا, ثلاثت اقسم علیہن, لوگوں تین چیزیں ایسی ہیں جس پر میں قسم کھا کے کہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا, آدمی جتنا جھکتا ہے اللہ اس کی عزت اتنی بلند کرتا ہے. پیارے نبی نے قسم کھا کر کہا, اگر آدمی آج جھک جاتا ہے اللہ اس کی اتنی ہی عزت دیتا ہے, اتنی عزت سے اللہ اس کو نوازتا ہے. اللہ کے نبی نے قسم کھا کر کہی ہے. اللہ کے نبی کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی. وقتی طور پر جھک جانا اللہ تعالیٰ بڑی عزتوں سے نوازتا ہے, بڑی سربلندیوں سے اللہ نوازتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا, اگر معاف کر کے بندہ جھک جاتا ہے, اپنے آپ کی کمی کا اظہار کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس سے اس کی عزت میں اور اضافہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اور عزت سے نوازتا ہے. میں اگر سمجھدار ہوں, میری سمجھداری کا تقاضا یہ ہے کہ میں سامنے والے کے درمیان تعلقات ختم کر کے میں آگے بڑھ کے بات کر لوں. میری سمجھداری کا تقاضا میں آگے بڑھ کے بات کر لوں. اگر سامنے والا انانیت پہ اڑا رہتا ہے, پہلے بھی اس بات کو وضاحت کر دی گئی, اعمال کے قبول ہونے کے لیے جب تک دل صاف نہ ہو عمل قبول نہ ہوگا. پوری رمضان بڑی تڑپ سے بڑی فکر سے عبادتیں کر لیں, دل میں وہی کینہ بغض عداوت بھرے رکھیں, کوئی عبادت اللہ کے پاس قبول ہونے والی نہیں ہے. میں اگر سمجھدار ہوں, میری سمجھداری کا تقاضا ہے کہ میں آگے بڑھ کے بات کر لوں. شریعت نے کتنے اچھے تعلیمات بتائیں کہ جس سے میں ملاقات کرتا ہوں مسکرا کر ملاقات کروں, جس سے میں ملاقات کرتا ہوں مسکرا کر ملاقات کروں. آپ کے چہرے کی یہ مسکراہٹ اس کے دل میں محبت ڈال دے گی. صدیوں سے چلی آتی نفرت, مہینوں سے چلی آتی نفرت, سالوں سے چلی آتی نفرت, آپ کی ایک مسکراہٹ کی وجہ سے پوری نفرت محبت میں بدل جائے گی. ارے مسکرا کر ملنے میں کوسے مال کا کس مال کا خرچہ ہوتا ہے, مسکرا کر ملنے میں کس دولت کو لٹانی پڑتی ہے. کسی سے ملاقات کرتے ہو مسکرا کر ملیں, آپ چہرہ اتار کر ملتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, لا تحتقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, لوگوں چھوٹی چھوٹی نیکی کو بھی حقیر نہ جانو, کل روز قیامت یہی چھوٹی نیکی بڑی پہاڑ کی شکل میں نظر آئے گی. اگر یہی چھوٹی نیکی کو حقیر جان لیا جائے کل روز قیامت چھوٹی چھوٹی نیکی کے لیے ترس جاؤ گے. اللہ کے نبی نے کہا, ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, اگر خندہ پیشانی سے ملاقات کرنا ہی کیوں نہ ہو, سامنے کسی سے ملاقات کرتے ہو مسکرا کر ملاقات کرو, ہنس کر ملاقات کرو, گرچہ کہ تمہارے پاس اس کی کوئی حیثیت نہ ہو, یہ نیکی کل روز قیامت بڑی بہت بھاری بن کر تمہیں نظر آئے گی. یہ نیکی اللہ کے پاس حشر کی عدالت میں بہت بڑے ثواب کا تمہارے لیے ذریعہ بنے گی, سبب بنے گی. شریعت نے کہا, اگر میں سمجھدار ہوں, میرے اور کسی اور کے درمیان تعلقات ٹوٹے ہیں, میں آگے بڑھ کے سلام کر لوں. شریعت نے کہا, تمہارا یہ سلام کرنا گرچہ کے سامنے والے کی نظروں میں تمہیں چھوٹا کر دے, شریعت کی نظروں میں تم سے بڑا آدمی کوئی اور نہیں ہے, تم سے بڑی عزت والا کوئی اور نہیں ہے, تم سے بڑے مقام والا کوئی اور نہیں ہے. سامنے والا اپنی انانیت پہ اڑے رہ کر جھک جاتا ہے, اپنی بات پہ اڑ جاتا ہے, تم اپنے دل کو جھکا دو, اللہ تمہیں بڑی عزت سے نوازے گا, اللہ تعالیٰ تمہیں بڑی سربلندیوں سے نوازے گا. عزت دینے والی ذات وہی ہے. اگر میں اپنی عزت کو سمجھ کر سامنے والے سے تعلقات ویسے دور رکھوں, توڑے رکھوں, میں اپنی عزت کا مسئلہ سمجھوں, اپنی انانیت کا مسئلہ سمجھوں, عزت دینے والی ذات وہ ہے. جب اللہ تعالیٰ عزت چھین لے کوئی اور عزت نہیں دے سکتا ہے. اسی لیے کمپرومائزنگ یہ اسلام کی بہت بڑی تعلیم ہے, مصالحت اسلام کی بڑی عظیم تعلیم ہے, آپس میں ایک دوسرے کے درمیان سمجھوتا اور مفاہمت اسلام کی بہت بڑی تعلیم ہے. دنیا سے چلے جائیں گے, دنیا ختم ہو جائے گی, زندگی ختم ہو جائے گی, دنیا میں رہ کر کس کو جواب دینا ہے؟ حشر کی عدالت میں تو لمحے لمحے کا جواب دینا ہے. دنیا میں رہ کر کس کو جواب دینا ہے؟ آپ کی کمپرومائزنگ کی وجہ سے کوئی آپ کو کہے کہ تو جھک گیا, تو نرم پڑ گیا, تو ناکام ہو گیا, تو شکست کھا گیا, دنیا کی زندگی میں کس کس کو جواب دیں گے, ٹھکرا دیں؟ حشر کی عدالت میں لمحے لمحے کا اللہ کو جواب دینا ہے.
हश्र की अदालत में लम्हे लम्हे का अल्लाह को जवाब देना, इसका ख्याल करते हुए ज़िंदगी गुजारें। वो आने वाली ज़िंदगी हमेशा की ज़िंदगी है, वो ज़िंदगी कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। इस ज़िंदगी का हर लम्हा उस ज़िंदगी को मद्देनज़र रखते हुए गुजरें, इस ज़िंदगी का हर कदम उस ज़िंदगी का ख्याल करते हुए उठाएँ। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह तबारक व तआला हर मामले में, हर मुसीबत में एक दूसरे के ख़िलाफ़ बनने के बजाय एक दूसरे के दरमियान कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए ताल्लुकात बरकरार रखने के अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे। अल्लाह ताला इन इबादतों को अंजाम देने से पहले पहले दिलों को साफ करते हुए, दिलों को पाक करते हुए एक दूसरे को दिलों में मोहब्बत पैदा करने के अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे। जो भी छोटी बड़ी इबादतें हम करते हैं, अल्लाह ताला इन इबादतों को शर्फ़ कबूलियत से नवाजें। इन इबादतों की कबूलियत की अव्वलिन शर्त यही है कि किसी भी मुसलमान और मोमिन के ताल्लुक से दिल में ज़रा बराबर भी बुग़्ज़ व अदावत ना हो। अल्लाह मुझे और आपको दिलों को साफ़ करने, पाक करने के अल्लाह मुझे और आपको तौफीक देवे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला लैलतुल क़द्र की इबादतें हमें नसीब करें। एक और मरतबा मैं आपको बता दूँ, बहुत सा वक्फ़ा है तरावी के लिए, अभी 2 घंटे से ज़ायद का वक्फ़ा बाकी है। अपनी ज़रूरतों से फारिग होकर अपनी अपनी इबादतों में लग जाएँ। बारहा मैं इस बात की तंबीह करता रहा कि दुनियावी मसरूफियात सिर्फ 2 घंटे के लिए भूल जाएँ, दुनियावी गुफ्तगू 2 घंटे के लिए भूल जाएँ, दुनियावी बातचीत 2 घंटे के लिए भूल जाएँ। ये बातचीत हमेशा रहेगी और इसके लिए वक्त भी बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। रात को गनीमत जानते हुए अल्लाह को जैसे राज़ी कर सकते हैं राज़ी करने की कोशिश करें। नफली नमाजों का अहतमाम करें, कुरान की तिलावत का अहतमाम करें। इसी के साथ साथ जैसा कि ऐलान किया गया, मस्जिद के इस अखराजात की तकमील में उसमें तआवुन करते हुए अपनी ज़िम्मेदारी समझ के देने की फ़िक्र करें। अल्लाह तबारक व तआला आपके सदक़ा व खैरात को कबूल फरमाए और इसी के साथ जैसे कुछ हो सकता हो, जैसे कुछ अपनी ताकत और इस्तेआत के मुताबिक अल्लाह को राज़ी करने की पूरी कोशिश करें। अगर ये मौका हाथ से निकल जाए फिर कभी मौका हाथ आने वाला नहीं है, इसकी कोई गारंटी नहीं कि अगली ताकरात में मैं रहूँ या आप रहें। अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई ज़िंदगी है, अल्लाह जब चाहे ज़िंदगी को ले ले। गनीमत जानते हुए अभी अल्लाह ताला के पास अपनी मग़फ़िरत करवाते हुए कोशिश करें कि रात गुजरने से पहले पहले मैं अपनी मग़फ़िरत करवा दूँ, अपने दिलों को साफ़ कर दूँ। अल्लाह से अज़्म करके उठूँ कि अल्लाह आज के बाद किसी मुसलमान और मोमिन के ताल्लुक में दिल में ज़रा बराबर भी बुराज़गी नहीं रखूँगा। अल्लाह किसी भी शख्स के ताल्लुक से ज़रा बराबर भी दिल में कीना कपट नहीं रखूँगा। अल्लाह मैं अपनी गलती पर नादिम हूँ, शर्मिंदा हूँ, इस गलती का मुझे एहसास है। आज के बाद अल्लाह मैं हर छोटी बड़ी गलती से तौबा करता हूँ। अल्लाह आगे आने वाली ज़िंदगी में अल्लाह हर छोटे बड़े खैर की मुझे और आपको तौफीक दे। हर छोटी और बड़ी गलती से अल्लाह मुझे और आपको बचाए रखे। अल्लाहुम्मा आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़्यादा से ज़्यादा दुआ का अहतमाम हो। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुवुन तुहिब्बुल अफ़्फ़ा फ़ाफ़ु अन्नी। ऐ अल्लाह यकीनन तू माफ़ी को पसंद करता है, बहुत माफ़ करने वाला है, लिहाजा मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे, मेरी मग़फ़िरत कर दे। ज़्यादा से ज़्यादा इस दुआ का अहतमाम करें। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुवुन तुहिब्बुल अफ़्फ़ा फ़ाफ़ु अन्नी।